भारतीय खांसी के शरबत में जहर, 20 बच्चों की अमवात। आलमी इदारा सेहत ने भारतीय साख्ता 3 खांसी के शरबतों में जहरीला केमिकल डाई-एलिथेन ग्लाइकोल पाया है, जो बच्चों के लिए जानलेवा साबित हुआ है। ये खतरनाक शरबत खास तौर पर मध्य प्रदेश के बच्चों को दिए गए, जिनके इस्तेमाल से 20 से ज्यादा बच्चे जाँ बहक हो चुके हैं। भारतीय हुकाम ने मुल्जिम कंपनियों के लाइसेंस मंसूख कर दिए हैं और प्लांट सील कर दिए हैं, जबकि आलमी इदारे ने तमाम ममालिक को इस दवा की फौरी जब्ती का हुक्म दे दिया है। उधर भारतीय इदारों ने यकीन दहानी करवाई है कि खांसी के ये तीनों सिरप्स बैरून मुल्क बरामद नहीं किए गए और न ही गैर कानूनी तरीके से बैरून मुल्क स्मगलिंग के शवाहिद मिले हैं। मजीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए vnews.pk।